أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سلام الله على بقية الله العظام امام حسين علیہ السلام ٹی وی فور کربلا مقدسہ سے اس وقت آپ پروگرام معرفت منتظر اجل اللہ تعالی فرجہ الشریف ملاحظہ فرما رہے ہیں. یقیناً ایام اربعینیہ ہے اور مشی کا سلسلہ بھی شروع ہو چکا ہے مختلف علاقوں سے. امام حسین علیہ السلام ٹی وی کی بھی خاص کاوش ہے کہ ان نورانی مناظر کو گھر گھر تک پہنچائیں, اور اس امر خیر کے لیے انہوں نے اقدام کر دیا ہے کہ صبح کربلا مقدسہ کے ٹائم کے مطابق 5 بجے اس لائیو مشی کے مناظر کو دکھائیں, اور 12 بجے تک یعنی کل یہ دورانیہ 7 گھنٹے کا صبح, اور اسی طریقے سے رات تک, رات کے ٹائم یعنی ظہر کے بعد بھی یہ سلسلہ ہے کہ مشی کے اس نورانی مناظر کو لوگوں تک پہنچائیں. حالات کچھ اس طریقے سے ہیں کہ تقریباً 7-8 ہزار لوگ اس وقت کربلا ایران کے بارڈر سے کراس ہو کے آ رہے ہیں, اور یہ سلسلہ 1-2 دن تک منقطع رہا اور الحمدللہ آج سے پھر شروع ہوا. سلسلہ اربعین کا جو محبت ہے مومنین کی وہ یقیناً عجیب ہے اور ہونا بھی چاہیے, چونکہ حضرت امام صادق علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ زیارت امام حسین علیہ السلام کے 2 فائدے ہیں. ایک یہ ہے کہ قلب نازنین رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ کو شاد کر دیتا ہے, خوش کر دیتا ہے, اور دوسرا فائدہ یہ ہے کہ ابغض عدونا, جو دشمنان اہل بیت ہیں ان کو غیظ اور غضب میں ڈال دیتا ہے, یعنی وہ غضبناک ہوتے ہیں. اور آپ نے یہ ملاحظہ بھی کیا ہوگا, پیسے مومنین خرچ کرتے ہیں زیارت کے لیے, تکلیف مخالفین کو ہوتی ہیں. ماتمداری, عزاداری, یقیناً یہ سب چیزیں پر خرچ ہے, اس میں خرچے ہوتے ہیں, خرچہ مومنین کر رہے ہیں, تکلیف جو ہے وہ دشمن اہل بیت کو ہوتی ہے, اور بعض جو ہے وہ ہمارے خود کے فقہ میں ظاہراً اپنے آپ کو لا کے بھی ان چیزوں پر اشغال کرتے ہیں. عجیب ہے یہ لوگ. یعنی پس ان کا فائدہ یہ ہے کہ یہ دشمنان اہل بیت علیہم السلام کو غیظ اور غضب میں ڈال دیتا ہے. عجیب سلسلہ ہے اور یہ ہونا چاہیے. یہ 2 فائدے ہیں اور یہی 2 فائدے ان کے مقصود ہیں, یعنی غیظ اور غضب میں دشمنان اہل بیت کو ڈال دینا. آپ نے دیکھا ہوگا اربعین سے پہلے کہتے تھے کہ شیعہ جو ہے وہ نمک کے برابر ہے, نمک سے بھی کم, نمک بھی نہیں ہے. اربعین کا مجمع دیکھ کے ان کے ارادے جو ہے پست ہو گئے. یہ سید شہداء علیہ السلام کی خاص ایک رحم و کرم ہے کہ جہاں پہ یہ چیز بالکل واضح اور اشکار ہو جاتی ہے, مٹھی کے برابر قوم نہیں ہے, بہت بڑی قوم ہے, اور جب ان کا امام آئے گا, امام غائب, در حقیقت جو امام حاضر بھی ہے, جب تشریف لائیں گے تو یہ لوگ ان کے عوان اور انصار میں شامل ہوں گے. اور بقول حضرت امام محمد باقر علیہ السلام میں فرمایا کہ میں دیکھ رہا ہوں کہ اصحاب مہدی عجل اللہ تعالیٰ فرجہ الشریف نے شرق عالم سے لے کر غرب عالم تک تسلط حاصل کر لیا ہے. یہ یہی لوگ ہوں گے, یہی قوم ہے. عزاداران حضرت سید الابرار امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام آج انشاءاللہ گفتگو کریں گے زیارت امام حسین علیہ السلام کے عنوان سے. اور آج نہایت محترم شخصیت ہمارے ساتھ محو گفتگو رہیں گے, حجت الاسلام المسلمین عالی جناب مولانا سید حسن جواد زیدی صاحب قبلہ, اور رابطہ بھی الحمدللہ ہمارا قائم ہو چکا ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. قبلہ خیریت سے ہیں انشاءاللہ, طبیعت مزاج بے خیر ہیں؟ الحمدللہ الحمدللہ. اللہ آپ کو سلامت رکھے. سب سے پہلے تو ان ایام کی مناسبت سے آپ کی خدمت میں تعزیت اور تسلیت عرض کرتے ہیں, اور امام حسین علیہ السلام ٹی وی کے تمام اراکین کی طرف سے نہایت ہی تہ دل سے آپ کے ممنون اور مشکور ہے. مصروفیات کے باوجود آپ نے وقت دیا اور خدمت کا یہ موقع ہمیں فراہم فرمایا.
जी, आपके बहुत शुक्रगुजार हैं कि आपने शरफ दिया कि इन अय्याम में मोमिनीन की खिदमत में अपने अदना से इल्म के मुताबिक कुछ पेश किया जा सके और कुछ ना सही खिदमत दीन की जा सके। इंशाल्लाह इंशाल्लाह। किबला, मैं वक्त को ज़ाया किए बग़ैर आपकी खिदमत में अपने उनवान की तरफ जाना चाहूँगा। और गुज़िश्ता कुछ दिन से हम गुफ्तगू कर रहे हैं ज़ियारत हज़रत अबी अब्दुल्लाह हुसैन अलैहिस्सलाम के उनवान से, चूँकि मौका जो है वो ज़ियारत का मौका है, अरबईन करीब है। तो पहला सवाल किबला मेरा यही है कि ज़ियारत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम, बिलखुसूस ज़ियारत अरबईन के क्या फ़यूज़ और बरक़ात और क्या अजर सवाब है, इस पर किबला अगर एक वजाहत फरमाएं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, जहाँ तक ज़ियारते अरबईन का सवाल है, जी तो इरशाद फरमाते इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाते हैं जी अपनी उस हदीस में कि जिसमें उन्होंने अलामात मोमिन बताई है कि सुभान मोमिन की क्या अल्लाह अलामत, उनमें से मासूम इरशाद फरमाते हैं कि एक अलामत ये भी है कि वो ज़ियारत इमाम हुसैन करता हो रोज़े अरबईन। बेशक बेशक ये अरबईन की एक खास खसूसियत है कि जिसके बारे में मासूम ने इरशाद फरमाया है कि रोज़े अरबईन ज़ियारत करना एक अलामत है उन अलामतों में से कि जो मोमिन की पहचान बना करती हैं। सुभान अल्लाह बेशक और जहां तक अजमत इमाम हुसैन की बात की जाए, इमाम हुसैन की ज़ियारत की बात की जाए, खुसूसन इन अय्याम में जैसे कि अय्याम अरबईन करीब हैं जी और शुरू भी हो गई है, बहुत जी से लोग जो अल्हम्दुलिल्लाह बईद बसरा से भी लोग पैदल चल कर आते हैं, उनकी मशी अल्हम्दुलिल्लाह शुरू हो गई है। बेशक और जब अरबईन आता है तो ये पूरे आलम से लोग आते हैं बिल्कुल और करबला में जमा होते हैं। बेशक अगर आम तौर से देख अहादीस से हट के अगर सोचा जाए तो इतना बड़ा हुजूम रोजे अरबईन वहां पे जमा हो जाता है, जी ये उन लोगों को पैगाम देता है कि जिनका इस्लाम से कोई सरोकार नहीं है, जी लेकिन जब इतनी बड़ी तादाद वो देखते हैं करबला मोहल्ला में जी अरबईन के मौके पर, तो बिल्कुल वो भी सोचने पूर हो जाते हैं कि ये इमाम हुसैन किस शख्सियत का नाम है वाह कि सुभान जिसके अल्लाह नाम पर इतने लोग जमा हो जा रहे हैं। बेशक बेशक वाह ये उसे अरबईन और ये जव्वारों की तादाद जो है वो मिसबाह हिदायत का काम करती है, बेशक बेशक किस तरीके से नजात का काम करती है, किस तरीके से जब वो ये देखते हैं कि इतनी तादाद है, शख्सियत इमाम हुसैन क्या है, तो वो सोचने पे मजबूर हो जाता है कि मैं इमाम हुसैन के बारे में थोड़ा सा देखूं कि ऐसा क्या उन्होंने किया था वाह कि जो बेशक इतनी तादाद में यकीनन उनकी ज्यारत के लिए आ रहे हैं। और यकीनन जब शख्सियत इमाम हुसैन के बाद में वो पढ़ता है जिसको इस्लाम से सरोकार नहीं है, बस जी ये देखता है कि इतनी पब्लिक जो जमा हो रही है उसकी वजह क्या है, और जब शख्सियत इमाम हुसैन के बारे में पढ़ता है तो जी यकीन जानिए कि ये कलाम इमाम का मुजिजा है कि बेशक अगर जर्फ की काबिलियत रखता है तो सही वो असर जरूर करता है। वाह बेशक तो जब शख्सियत इमाम हुसैन पढ़ता है तो अगर उसका दिल ईमान की तशनगी के लिए बेकरार है तो यकीनन यही जव्वारों की तादाद जो जी अरबईन में जमा होती है वो उस ईमान का सबब बनती है। बेशक और बेशक अगर अरबईन बात की जाए तो यकीनन अगर ये मान लिया जाए कि वो नहीं, वो ईमान की तलाश में नहीं है जी लेकिन बस इमाम हुसैन के बारे में जानना चाहता है क्योंकि इतनी तादाद में उसने देखा तो सबब क्या है, तो अगर ईमान की तलाश में नहीं है फिर भी जी ये जव्वार अरबईन की तादाद ये ज़ारते अरबईन उसको इतना जरूर समझा देगी कि इस्लाम दहशत गर्दों का मजहब नहीं है बेशक बल्कि यहाँ पे काटने वाले और होते हैं, सर कटाने वाले और होते हैं। ये हमारी निगाह है जो देख नहीं पाती, फर्क नहीं कर पाती कि इस्लाम बचाने वाला कौन है, इस्लाम को मिटाने की कोशिश करने वाला कौन है, शख्सियत को बचाने वाला कौन है, शख्सियत को मिटाने वाला कौन है, इंसान की बका के लिए किसने कुर्बानी दी है। और वाह यकीनन जब वो शख्सियत इमाम हुसैन को पढ़ता है तो जान लेता है कि हुसैन की अजमत है जिसने इंसानियत को बका बख्शी। बेशक ये इमाम बेशक हुसैन की अजमत है जिसने कायनात में इंसानियत को जिंदा रखा है। और अगर जाहिरी एतबार से देखा जाए तो ये अरबईन की तादाद जी जो ईमान की तलाश में है उनके लिए तो मददगार है, लेकिन जो
अहले बैत से बुग्ज रखते हैं, जो अहले बैत से अदावत रखते हैं, जी कहीं ना कहीं उनके खौफ का बायस भी बन जाती है। वाह सुभान अल्लाह, बिल्कुल ऐसी है यकीनन। तो तादाद देखी जाती है तो नाजरीन जरा गौर फरमाइए कि ये क्यों जमा हो रहे हैं लोग। जी क्या हुसैन ने आके खुद कहा कि आओ हमारी ज्यारत के लिए, या किसी मासूम ने आकर खुद कहा? का नहीं, खुद तो नहीं कहा, लेकिन अहादीसे मासूमीन फरमाती हैं कि ज्यारत इमाम हुसैन के लिए जाओ। तो बेशक यहां पर मैं रुक के एक बात कहूंगा कि जब गैबी इमाम की हदीस, जो इमाम गायब है उसकी हदीस का असर यह है कि इतनी तादाद में लोग जमा हो रहे हैं, तो ये दुश्मन अहले बैत के लिए सोचने का मकाम है कि जब हमारे इमाम जहूर करके खुद बुलाएंगे तो कितनी तादाद में लोग आ जाएंगे। बेशक बेशक यकीनन ये रोजे अरबईन, और खुद रोजे अरबईन की बात की जाए जियारत के हवाले से, तो यकीनन ये रोजे अरबईन वो पहला दिन है जब पहला जायर इंसान, जी जो कि जनाब जाबिर अब्दुल्ला अंसारी हैं, वो ज्यारत इमाम हुसैन से मुशर्रफ हुए थे। जी और उसके अलावा अहले हरम भी जब वापस लौट कर आए थे तो यही रोज था जब दाखिले करबला हुए थे और शहदाए करबला की ज्यारत से मुशर्रफ हुए थे। तो जी इन अय्याम में अगर इंसान करबला मौला जाता है तो उसको खुद मगमूम होने की जरूरत नहीं है, बल्कि ऐसे आसार हो जाते हैं, ऐसे हालात नजर में उसके आ जाते हैं कि उसका दिल खुद मगमूम हो जाता है कि हाँ ये वही रोज था जब अहले हरम भी यहां पर आए थे ज़ारत इमाम हुसैन के लिए, ज़ारत शहदाए करबला के लिए। और अल्लाह अकबर। यकीनन अगर देखिए, ये तो एक जाहिरी चीज है, अगर जी अहादीस की रोशनी में देखा जाए और कुरान के एतबार से नजर की जाए तो किसी भी चीज का मुकाबला बड़ी चीज से किया जाता है तब उसकी अहमियत का अंदाजा होता है। अगर बेशक हम इस्लाम में देखें कि ऐसी कौन सी जगह है जहां पर जानना इस्लाम ने वाजिब करार दिया है, तो सब लोग कहेंगे जैसा कि अल्लाह ने कुरान में भी इरशाद फरमाया है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, वलिल्लाहि अलन्नासि हिज्जुल बैत, जी तमाम लोगों पर हज बैत जरूरी है, वाजिब है। जी तो तमाम मुस्लिमा इस बात पर मुत्तफिक है कि हाँ हज बैत करना वाजिब है, बहुत जरूरी है। जब हमने ये पढ़ा तो हमने गौर किया, अच्छा वाजिब है तो अल्लाह ने इसका सवाब क्या दिया है? तो हमें वाह पता चला मासूम ने फरमाया कि हज बैत का सवाब यह है, बैतुल्लाह का सवाब यह है कि जब इंसान बैतुल्लाह करता है, हज करता है, तो अल्लाह उसके तमाम गुनाहों को माफ कर देता है। और मासूम फरमाते हैं कि उस हज बैतुल्लाह का अजर जन्नत से कम नहीं हो सकता। तो ये हज सुभान अल्लाह। बैतुल्लाह का मकाम है। और हज बैतुल्लाह के बारे में कहा गया कि हज बैतुल्लाह वो है कि अगर आपने हज बैतुल्लाह किया तो मासूम फरमाते हैं कि उसके बाद आपको कभी फकर व फाका नहीं हो सकता। सुभान कभी ये अल्लाह जिंदगी में हालात आ सकते कि आप फकर व फाका की जिंदगी गुजार रहे हो, जी लेकिन तभी कहा जाता है अहादीस में कि जैसे ही आप इस्तेदात रखते हैं आप फौरन हज कर लीजिए, इसलिए कि अगर आपने थोड़ी लापरवाही की और उसके बाद कहीं आपके हाथ से दौलत चली गई, इस्तेदात चली गई, तो फिर आपके पास कोई बहाना नहीं रहेगा। लेकिन अगर आपने हज कर लिया तो फिर मासूम कहते हैं कि आप फकर व फाका से बेनियाज हो जाते हैं। तो बेशक यहां पे मैं रुक के कहूं कि हज काबा की अजमत यह है कि इंसान मगफूर हो जाता है, तमाम गुनाहों से पाक हो जाता है, बिल्कुल जन्नत की जमानत उसके लिए मासूम फरमाते हैं, और यहां तक फरमाते हैं कि वो कभी फाका शिकनी का फाका फाके का शिकार नहीं होगा। अब देखिए ये अजमते हज बैतुल्ला है, अब बेशक जरा अजमते ज्यारत इमाम हुसैन पर नजर डालिए। तो जनाबे मूसा हैं, कोहे तूर पे जाते हैं और परवरदिगार से सवाल करते हैं, परवरदिगार ये बता कि तूने उम्मते मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तमाम उम्मतों पे फजीलत क्यों बख्शी है? सही तो परवरदिगार 10 चीजें बताता है जिसमें से आखिरी चीज बताता है आशूरा। सुभान जनाब अल्लाह मूसा को हर बेशक चीज समझ आई, लेकिन जब आशूरा की बात आई तो जनाब मूसा ने सवाल किया, परवरदिगार वमल आशूरा, ये आशूरा क्या है? क्या है। वाह तो परवरदिगार ने तमाम आलाते करबला बयान किया, सुभान और अल्लाह उसके बाद वो जुमला इरशाद फरमाता है परवरदिगार, जिसके लिए मैंने अर्ज किया, परवरदिगार इरशाद फरमाता है कि ऐ मूसा सुनो, जिसने भी इमाम हुसैन के नाम पर
एक दिरहम खर्चा किया, मैं परवरदिगार ये वादा करता हूं कि उसको इसी दुनिया में उसका 70 गुना अता करूंगा। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। तो हज्जे बैत बात जहां तक है, मासूम जमानत लेते हैं कि फकरो फाका नहीं हो सकता, लेकिन बेशक इमाम हुसैन के नाम पे पैसा खर्चा किया जाए, वलौचे इमाम हुसैन की जियारत पे जाने के लिए, या जवार की खिदमत के लिए, या उन तमाम कामों के लिए जो इमाम हुसैन के नाम पर हो, तो अल्लाह उसका 70 गुना इसी दुनिया में देता है। गोया जवारे बैतुल्लाह के लिए ये कमाल है कि वो कभी फकरो फाका का शिकार नहीं होता, लेकिन जायरे इमाम हुसैन और खादिम इमाम हुसैन के लिए ये कहा गया है कि अगर इमाम हुसैन के नाम पे खर्च करोगे तो गोया अल्लाह तुमको गनी बना देगा, इसलिए सुभान कि अल्लाह, 1 दिरहम के बदले 10 दिरहम बेशक, के बदले इसी का 70 लगाते जाइए। तो ये वाह इमाम हुसैन की ज़ियारत की अजमत है। बेशक, और दूसरी बात जो हज्जे अल्लाह के लिए कहा गया है कि इंसान तमाम गुनाहों से पाक हो जाता है, ऐसा हो जाता है कि जैसे अभी अभी वो इस कायनात में आया है, बतने मादर से निकला है, यानी अल्लाह एकदम मासूम हो जाता, और अल्लाह उसको अल्लाह जन्नत में जाने की जमानत दे देता है। सुभान लेकिन अल्लाह, जरा आजमत हुसैन देखिए, मासूम इरशाद फरमाते हैं कि जिसने भी ज़ियारत इमाम हुसैन की, अल्लाह उसको वो कमाल देगा कि उसके सारे गुनाह तो माफ कर देगा, जी साथ ही साथ उसको इतनी कुव्वत देगा कि वो आखिरत में 70 लोगों की शफाअत करा सकता अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर है। हज्जे अल्लाह के लिए ये है, जी, कमाल ये है, कमाल ये है इंसान को कि हज्जे बैतुल्ला करने के बाद खुद इस काबिल बनता है कि वो जन्नत में जा सके। लेकिन ये ज़ियारत इमाम हुसैन है, और ये जव्वारे इमाम हुसैन का कमाल है कि वो सिर्फ जन्नत में जाने के लायक नहीं बनता, जी बल्कि इतनी कुव्वत रखता है कि अपने साथ 70 लोगों को और जन्नत में लेकर जाए। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, बेशक ये जव्वारे इमाम हुसैन। और अगर इसी बात को अहादीस की रोशनी में उठा जाए तो जैसा कि तारीख में मिलता है, हज बहुत अजीम है। जी जैसा कि रसूल की खिदमत में रसूल की एक बीवी बैठी हुई थी जी और रसूल के आगोश में इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम थे, तो जी रसूल ने मोहब्बत के आलम में कभी बूसा दे रहे हैं इमाम हुसैन की पेशानी पे, जी कभी रुखसार पे बूसा दे रहे हैं, और उसी आलम में इरशाद फरमाया कि ये मेरा हुसैन जी बहुत अजीम कुर्बानी देगा, और इसके कुर्बानी के बाद जो भी इसकी ज़ियारत के लिए जाएगा, अल्लाह उसके नामे आमाल में एक हज का सवाब लिखेगा। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, जो रसूल की खिदमत रसूल की बीवी बैठी हुई थी, वो जानती थी कि हज की अजमत क्या है, जी उनके नजर में था कि अल्लाह के इंसान के गुनाह माफ हो जाते हैं, और वो तमाम चीजें जो मैं बयान नहीं कर पा रहा हूं अभी, जो हज की वजह से इंसान की खिदमत में इंसान के अमाल में शामिल होती, वो तमाम उनकी नजर में थी। जी इसी वजह से उन्होंने तारुफ किया, या रसूल अल्लाह एक हज का सवाब। तो अल्लाह का रसूल अजमत इमाम हुसैन को देखकर कहता है, नहीं, दो हज का सवाब। सुभान अल अल्लाह मुख्तसर, जी अल मुख्तसर रसूल की जबान वहां पे आकर रुकती है कि तय ये पाता है कि जिसने भी इमाम हुसैन की ज़ियारत की, अल्लाह उसके नामे आमाल में 90 हज 90 उम्रा, ऐसे हज ऐसे उम्रा कि जो खुद मेरे साथ अंजाम दिए गए हो, अल्लाह अल्लाह अकबर, इतना सवाब दे। अल्लाह अकबर, सुभान अल्लाह, तो ये अजमत इमाम हुसैन है। और ये तादाद इस वजह से नहीं मुअय्यन हुई कि बस इतना ही सवाब है, ये तो रसूल की बीवी ने अपनी जबान को खामोश खामोश कर लिया, इस वजह से रसूल 90 हज पे रुक गए। जी अगर रसूल की बीवी खामोश ना होती तो तादाद में और भी इजाफा हो सकता था। अल्लाह, उसकी एक बुनियादी वजह यह है कि इमाम हुसैन ने बहुत अजीम कुर्बानी दी। जी बेशक, जैसा कि तारीख में मिलता है कि बहुत से उलमाए कराम गुजरे हैं जिन्होंने इस बारे में भी लिखा है, और जैसे कि अल्लामा हिल्ली थे, जिन्होंने जब ये हदीस पढ़ी तो उनके जहन में भी एक सवाल आया कि इतना सवाब जव्वारे इमाम हुसैन का। जी तो मैं वाकई को मुख्तसर कर रहा हूँ, और मुख्तसर करके ये बताना चाहता हूँ जी कि उन्होंने वो अमाल किए जिसके जरिए से वो इमाम जमाना से मदद मांग सकें और इस सवाल का जवाब पूछ सकें, और जी इमाम ने उनसे मुलाकात की और उसका जवाब दिया।
जिसका मुख्तसर सा पैगाम यह है कि जी इमाम हुसैन ने करबला में जिस चीज की भी जरूरत थी खुदा के दीन के लिए, जी वो तमाम चीजें खुदा के लिए कुर्बान कर दी। गोया अल्लाह हुसैन ने वो तमाम चीजें खुदा के नाम कर दी कि जो भी इमाम हुसैन के पास थी। तो बेशक क्या इंसाफ का तकाजा नहीं है कि जो इमाम हुसैन के पास था वो इमाम हुसैन ने खुदा को दे दिया? खुदा तो के पास इंसाफ जो का है, तकाजा यही है, खुदा वाह सुभान के अल्लाह पास है वो इमाम बेशक हुसैन को दे दे। तो खुदा के पास सुभान अल्लाह इतना सवाब देने की गुंजाइश है, इसका अल्लाह जवाब तो कोई भी मुसलमान बेशक बेशक। किबला आखिर में ये एक नहीं मिनट का सकता। टाइम है, इसमें अगर कोई खुलासे के तौर पे अगर कुछ बयान फरमाना चाहें मोमिनीन के लिए तो बिस्मिल्लाह कीजिए। बस मोमिनीन के लिए यही पैगाम है इस मुख्तसर से मौजू का कि जी देखिए, आप कोशिश करिए कि थोड़ी मिकदार में इमाम हुसैन की ज्यारत के लिए पैसा जमा करते रहिए। इस बात का इंतजार ना करिए कि आपके पास इकट्ठा से पैसा आ जाएगा जी तब आप ज्यारत के लिए जाएंगे। कुछ मिकदार में आपके जितनी भी हैसियत है, आप कुछ पैसा ज्यारत इमाम हुसैन के लिए वक्फ कर दीजिए। तो यकीन जानिए कि अल्लाह आपको बरकत इतनी देगा कि आप जल्द से जल्द ज्यारत इमाम हुसैन पर आ जाएंगे। बेशक इसलिए कि जब आपका इरादा इस एतबार से होगा कि आप पैसे थोड़ी सी मकदार में ही सही लेकिन इमाम हुसैन की ज़ियारत के लिए जमा कर रहे हैं, जी तो खुदा बरकत जरूर देगा। सुभान अल्लाह बेशक। किबला बजा फरमाया आपने, वक्त जो है वो इंतहा पे पहुंच चुका है। नहायत ही आपके शुक्रगुजार है कि आप तशरीफ़ लाए और नहायत ही मुहिम नुकात पे इशारा फरमाया। आपसे भी इल्तिमास से दुआ करते हैं इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के टीवी के पूरी टीम के लिए, और इजाज़त चाहेंगे आपसे। फ़ी अमान अल्लाह, अल्लाह हाफिज़, अल्लाह हाफिज़। जी हमारे साथ थे हुज्जतुल इस्लाम अल मुस्लिमीन आली जनाब मौलाना सैयद जवाद जैदी साहब। किबला बहुत ही खूबसूरत गुफ्तगू फरमाई और ज़ियारत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के उनवान से कि जहाँ ज़रूरत इस कदर है कि इंसान किसी भी हालत में ज़ियारत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को तर्क न करें, यानी हत्ता कर्ज़ लेना पड़ जाए, हत्ता कर्ज़ लेना पड़ जाए इंसान जो है वो कर्ज़ ले और ज़ियारत इमाम हुसैन बजा लाए। इस कदर है, यानी कर्ज़ लेना कितने मुश्किलात है कर्ज़ में। मासूम ने फरमाया कि अगर कर्ज़ भी लेना पड़ जाए तो वो भी ले लें और ज़ियारत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के लिए चला जाए। तो ये वो हमारी काविश और तमाम मोमिनीन की यकीनन काविश है कि ज़ियारत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से मुशर्रफ हो जाए। और ये आयाम है बड़े बाबरकत, इन आयाम में दुआओं के आयाम है, दुआएँ करनी चाहिए। और एक दुआ जो नहायत ही मुहिम है और वो है ज़हूर हज़रत बक़ीयतुल्लाह आज़म इमाम ज़माना अजल्लाह ताला फ़रजहु शरीफ की ज़हूर के लिए दुआ। तमाम मोमिनीन के नियाबत में बैनुल हरमैन यही दुआ करते हैं, अल्लाहुम्मा अज्जिल लिवलीयकल फ़रज।